सूरज मीडोब्रुक टाउन स्क्वायर को सुनहरी रोशनी में नहला रहा है, शांति और हंसी का एक आश्रय। बच्चों की हंसी हवा में गूंजती है जब वे कबूतरों के पीछे दौड़ते हैं, उनकी खुशी बेकाबू। लीला चमकती आंखों और भी चमकती मुस्कान के साथ स्क्वायर में कूदती फांदती चल रही है, कस्बे की युवावस्था की आत्मा का प्रतीक। उसकी बेफिक्र हंसी स्क्वायर में गूंजती है, मासूमियत और खुशी की धुन। आदर्श टाउन स्क्वायर जीवन से धड़क रहा है, समुदाय और उल्लास की एक जीवंत तस्वीर। लीला एक धूल भरी पगडंडी पर चल रही है, उसके नंगे पैर छोटे छोटे धूल के बादल उड़ाते हैं। तितलियां लीला के सिर के चारों ओर नाचती हैं, उनके पंख हवा की फुसफुसाहट जैसे फड़फड़ाते हैं। वो अपनी यात्रा जारी रखती है, दूर सूरजमुखी के खेत के जीवंत वादे से खिंची हुई। हवा मधुमक्खियों की गुनगुनाहट और मिट्टी की खुशबू से भरी है। जैसे जैसे लीला सूरजमुखियों के करीब आती है, लीला लगभग पहुंच गई है। लीला अनंत सूरजमुखी के खेत में कदम रखती है, सुनहरी धूप में नहाई हुई। वो और गहराई में जाती है, हर सूरजमुखी एक उज्जवल चेहरा जैसे सूरज की ओर मुड़ा हुआ। तितलियां उसके चारों ओर नाचती है, उनके पंख उसकी हल्की फुल्की खुशी को दर्शाते हैं। उसकी हंसी खेत में गूंजती है, एक धुन जो हल्की हवा पर बह रही है। मधुमक्खियों की कोमल गुनगुनाहट उसकी खुशी के साथ तालमेल बनाती है, गर्मी की एक सिम्फनी रचती है। सूरजमुखी के खेत के बीचों बीच लीला झूलती डंठलों के बीच पसरी हुई सुकून पाती है। ऊपर का आसमान चमकीले नीले रंग का कैनवास है, जिस पर बादल आलस से बहते हैं, ख्यालों में खोई हुई। लीला की निगाहें आसमान पर टिकी रहती है। जब बादल ऊपर नाचते हैं, धूप खेत को नहला देती है, सूरजमुखियों को चमकदार सोने में रंग देती है। एक हल्की हवा खेत में फुसफुसाती है, मिट्टी और सूरज की खुशबू ले जाती हुई। इस शांति के पल में लीला प्रकृति की धड़कन से जुड़कर शांति पाती है। दूर एक अकेला धूसर बादल मंडरा रहा है, उसका भारी रूप चमकते सूरजमुखी के खेत पर छाया डालता है। वो अलग थलग बादल अपने ही भार से झुका हुआ लगता है, उज्जवल प्रसन्न आसमान के विपरीत। लीला की आंखें संकरी हो जाती है जब वो उस अलग थलग बादल का अध्ययन करती है, आकाश के सूक्ष्म नाटक की एक शांत दर्शक। वो भारी बादल बिना हिले डुले लटका रहता है, विशाल आकाश में एक शांत प्रहरी। वो धूसर बादल अपने साथियों से अलग क्षितिज पर हावी है, खेत पर एक अशुभ एहसास डालता है। असीमित आकाश के नीचे सूरजमुखियों का सुनहरा सागर सूरज की ओर फैला हुआ है। उनके चमकदार चेहरे लीला की खुशी को दर्शाते हैं। एक हल्की हवा खेत में फुसफुसाती है, जबकि लीला सुनहरी रोशनी में नहाई हुई एक छोटा तैरता हुआ बादल खोजती है। बचपन जैसी जिज्ञासा के साथ लीला बादल का अभिवादन करती है। हेलो छोटे बादल। उसकी फ्रॉक हवा में झूलती है। लीला खड़ी रहती है, उसका सिलहुट फूलों और विशाल खुले आसमान में फ्रेम किया हुआ। लीला सूरजमुखियों के सागर में खड़ी है, उसकी आवाज एक अकेली गूंज। ऊपर का बादल हिलता है, मानो किसी अदृश्य ताकत से खिंचा हुआ। बादल पास आता है, लीला के बुलावे का उत्तर देता हुआ। एक हल्की फुसफुसाहट उभरती है, हवा पर सवार। हवा हल्की अलौकिक ऊर्जा से कंपन करने लगती है। सूरजमुखियों का अनंत सागर दोपहर की गर्म धूप में नहा रहा है, हर चेहरा मौन भक्ति में मुड़ा हुआ। एक अकेला धूसर बादल जीवंत खेत के छोटे से हिस्से पर छाया डालता है, आसपास के सोने के विपरीत। ऊपर से बादल फुसफुसाता है, उदासी से भारी। मैं बारिश नहीं करना चाहता, मैं स्वीकार करता हूं। मेरी आवाज दुख से भारी। बादल बोलता रहता है, उसकी आवाज उदासी से भरी। सबको धूप पसंद है, लेकिन जब मैं बारिश करता हूं, लोग भाग जाते हैं, मुंह बनाते हैं और छिप जाते हैं। मैं दुनिया को दुखी नहीं करना चाहता। सूरजमुखी स्थिर रहते हैं, उनके चेहरे सूरज की ओर झुके रहते हैं, जबकि बादल अपना दुखद राज साझा करता है। सुनहरी सूरजमुखियों के झूमते सागर के बीच लीला उठकर बैठ जाती है। उसके माथे पर चिंता की लकीर,
चेहरे पर चिंता की छाया। वो धीरे से बोलती है, उसकी आवाज सरसराते पंखुड़ियों के बीच एक कोमल फुसफुसाहट, एक अनदेखी मौजूदगी को संबोधित करते हुए। ओ छोटे बादल। उसके शब्द शांतिपूर्ण आश्वासन लेकर आते हैं। बारिश कोई बुरी चीज नहीं है। वो समझाती है कि ये घास को हरा करती है, फूलों को रंग देती है और नदियों को भरती है जहां मछलियां तैरती है। उसकी आवाज तीव्र हो जाती है, बारिश की अहम भूमिका पर जोर देते हुए। तुम्हारे बिना दुनिया प्यास से तरस जाएगी। सूरजमुखी धीरे से झूमते हैं, मानो उसकी दिल से कई बातों से सहमत हो। सूरजमुखियों का सागर अनंत तक फैला हुआ है, हर चेहरा सूरज की बाहों की ओर मुड़ा हुआ। ऊपर एक अकेला उदास बादल घूम रहा है, उसका धूसर रूप नीचे की चमकदार सुनहरी जमीन के विपरीत। एक आवाज सुनहरी विस्तार में गूंजती है, अनिश्चितता से भरी। लेकिन अगर लोगों को फिर भी मैं पसंद नहीं आया तो? सूरजमुखी स्थिर खड़े रहते हैं, मानो हवा पर बहे अनकहे डर को ध्यान से सुन रहे हों। बादल घूमता रहता है, चमकदार खेत के पार गूंजते भीतर के उथल पुथल का प्रतिबिंब। सूरजमुखी के जीवंत खेत में लीला की हंसी शांत दोपहर के विरुद्ध एक धुन की तरह गूंजती है। अचानक ऊर्जा के साथ लीला उछल पड़ती है, सूरजमुखियों के बीच युवावस्था की उमंग का प्रतीक। वो आजादी से घूमती है, उसका चेहरा खुशी से जगमगाता हुआ, जैसे वो विशाल आसमान को गले लगा रही हो। एक जुनून के फटकार के साथ लीला घोषणा करती है, मुझे बारिश पसंद है। मैं पानी के गड्ढों में नाच सकती हूं, जीभ पर बारिश की बूंदें पकड़ सकती हूं और छतों पर बजती इसकी संगीत सुन सकती हूं। बारिश तोहफा है, समस्या नहीं। सूरजमुखियों का अनंत सागर दोपहर की गर्म बाहों में स्नान करता है। धूप जीवंत पंखुड़ियों पर बिखरती है, परिदृश्य को सुनहरे रंगों में रंग देती है। दूर से हंसी की आवाज हवा में नाचती हुई आती है, अपने साथ युवावस्था की बेफिक्र खुशी लेकर। आवाज उठती है, विशाल विस्तार में गूंजती है, शुद्ध बिना मिलावट खुशी की सिम्फनी। सूरजमुखियों के सागर के ऊपर एक अकेला बादल भारी लटका हुआ है, अनिच्छा और मुक्त होने के बीच झूलता हुआ। संकोच भरे संकल्प के साथ बादल गहरी सांस लेता है, अपने काम के लिए खुद को तैयार करता है। एक हल्की आह बादल से निकलती है, इसके कोमल अवतरण की शुरुआत का संकेत देती है। पहली बूंदें झिझकते हुए गिरती है, नीचे प्यासे पंखुड़ियों पर नाजुक टपटप। ताल तेज हो जाता है, टपटप टपटप। जब बादल अपनी जीवनदायी बारिश के लिए प्रतिबद्ध हो जाता है, चमकती दोपहर में बारिश की बूंदें पत्तियों से चिपकती है, छोटे हीरों के तारा मंडल जैसी चमकती हुई। धरती एक कोमल संतुष्ट आह छोड़ती है, बारिश की कोमल बाहों से तरोताजा। सूरजमुखी बीजों के वादे से भारी अपने चेहरे आकाश की ओर मोड़ते हैं, सुनहरी रोशनी में नहाए हुए। प्राचीन ओक पेड़ों से पक्षियों का आनंदमय कोरस गूंजता है, बारिश के कोमल स्पर्श के लिए कृतज्ञता की सिम्फनी। सूरजमुखी का खेत जीवन से सांस लेता है, हर बूंद प्रकृति की सिम्फनी का एक सुर। जीवंत सूरजमुखियों के खेत में लीला नृत्य में फट पड़ती है, उसकी रंगीन पोशाक बारिश में घूमती हुई, उसकी जगमगाती मुस्कान चमक रही है, सूरजमुखियों की खुशी को दर्शाती हुई, जो कोमल तूफान में झूम रहे हैं। हर कदम एक उत्सव है, हर घूमना एक रंग का विस्फोट। सुनहरी पंखुड़ियों की पृष्ठभूमि में बारिश तेज हो जाती है, फिर भी लीला का नृत्य और भी प्रबल हो जाता है। उसकी हंसी खेत में गूंजती है। बारिश के बाद सूरज निकलता है, मीडोब्रुक टाउन स्क्वायर को गर्माहट से भर देता है। एक इंद्रधनुष आकाश में फैलता है, तूफान के बाद का एक जीवंत वादा। लीला स्क्वायर से गुजरती है, हर पानी का गड्ढा आसमान के चमकदार पुनर्जन्म को दर्शाता हुआ। ऊपर छोटा बादल देखता है, उसका कभी अकेला दिल अब उद्देश्य से भरा हुआ, ये जानकर कि वो खुशी लाता है। बादल शांति से बहता है, नीचे कस्बे का कोमल रक्षक।